Hello my dear students, today we are going to complete our exercise of chapter number 2. Okay, so all of you take out your page number 30. Exercise 1, exercises, page number 30, chapter 2. Section first, A. Name the following. All of you take out your pencil and open page number 30 of chapter 2 in your science textbook. Section A, name the following. First is, human body is made up of millions of it. Human body bahut sari kin cheezon se milke bana hota hai? Answer is cells. Okay, cells aapko likhna hai. CELLS, cells. Second is, the process of breathing out. Answer is exhalation. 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 After that, question number 3. The organ that pumps blood to different parts of our body is heart. Okay. Now, question 4. The waste product of our body produced by kidneys. Kidneys ke dwara jo waste product hamari body mein produce hota hai, wo kya hota hai? Urine. URINE. Now, fifth one, the addition of harmful and undesirable substances to the air. The answer is pollutant. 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 Done. Now, B. Choose the correct option. Page number 31. We choose the correct option. First is, this is the main organ for breathing. A. Muscle. B. Stomach. C. Kidney. And D. Lungs. Breathing ka main organ. Answer is D. Lungs. Okay. Now, second is, which of these organs is not a part of the respiratory system? In mein se kaun sa organ respiratory system ka part hai? The first is windpipe. B. Stomach. C. Nose. Or D. Lungs. Answer is stomach. Windpipe, nose and lungs are the organs of respiratory system, but the stomach is the organ of digestive system. So correct answer kya aega? Stomach. Third is, the process of breaking down food into simpler substances. Ye maine aapko bataya tha us samay. To ye kya hoga? Iska answer pehla hai inhalation, B. Exhalation, third excretion, and fourth is digestion. The correct answer is digestion. मैंने आपको बताया था कि breaking down of food into simpler substances इस process को बोला जाता है digestion. Fourth one is, how many bones are there in our body? हमारी body में कितनी bones होती है? A is 100, B is 200, C is 206 and D is 106. तो मैंने उस समय भी आपको बताया था, जो newborn baby होते हैं उनमें 300 होते हैं, पर हमारी जो body होती है adult की उसमें कितनी होती है? 206. Answer is 206. After that, fifth one, we breathe in air through this organ. हम air किसके through breathe करते? Nose, heart, kidney or brain. The answer is nose. Okay. Now, C exercise. Write T for true and F for false. Okay. First is, brain sends messages to different parts of the body. Answer is true. Second is, the process of breathing in is called inhalation. जब हम breathe in करते हैं तो वो process क्या कहलाती है? Inhalation. The answer is true. Now, third is, kidneys filter blood and produce air. Kidneys blood को filter करती है और air produce करती है. Answer is false. Fourth one is, the air we breathe in passes through our nose, windpipes and lungs. तो answer इसका आएगा true. Now, fifth one, heart help us to think. क्या हमें heart सोचने के लिए help करता है? No. The answer is false. Okay. Now, exercise D. Two
choose the correct option to fill in the blank. First is, we eat food through our dash. हम food किसके through खाते हैं? Nose के through या mouth के through? The answer is mouth. ठीक है? Second is, the dash is located in our abdomen. Abdomen में kidney located होती है या heart? तो ये आ जाएगा answer is kidney. Third is, dash is the waste product of our body. Urine waste product होता है air, तो answer is urine. Fourth is, food from the stomach reaches our dash. जो stomach से food कहाँ जाता है? Heart में, intestines में? Intestines. Fifth is, burning of garbage and food leads to air pollution or water pollution? Air pollution. Okay, after that exercise, match the following. First is smoke. See, in match the following, you have to write the number in front of B column. In jo ye A column hai, ye B column. Inke samne aapko number likhenge, to wo sahi jayega, theek hai? Aur neat and clean ho jayega. First, smoke. Smoke, dekho yahan par chest cavity, bones, air pollution made up.
कर सकते हैं, ब्लड इज कैरीड थ्रू ब्लड वेसल्स टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ अवर. ये क्वेश्चन आंसर्स आपको सिर्फ लिखने नहीं है, आपको याद भी करने हैं, ठीक है. जैसे कि हम अपने रेगुलर स्कूल में टाइम में करते थे कि लिखते थे और याद करते. नाउ क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट इज द नेम ऑफ द डोम शेप ऑर्गन प्रेजेंट बिलो अवर लंग्स. आंसर 4 लिखे, डायफ्राम इज द नेम ऑफ, यहाँ पर है डायफ्राम इज द नेम ऑफ द डोम शेप ऑर्गन प्रेजेंट बिलो अवर लंग्स. यहाँ पर भी सिर्फ आपको वॉट की जगह क्या करना है, डायफ्राम की स्पेलिंग लगाना है. और डायफ्राम में याद रखना है जी साइलेंट होता है ना, तो स्पेलिंग क्या हो जाएगी, डाई डी आई ए डायफ्राम पी एच आर ए जी एम जी जरूर लिखना है, पर जी साइलेंट होता है जब हम इसे प्रोनाउंस करते हैं. तो डायफ्राम इज द नेम ऑफ द डोम शेप ऑर्गन प्रेजेंट बिलो अवर लंग्स. डन. नाउ क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज अ पॉल्यूटेंट. तो आंसर आ जाएगा, द हार्मफुल सब्सटेंसेस दैट गेट एडेड टू द एनवायरनमेंट. यहाँ पर एनवायरनमेंट में एन आएगा, यहाँ पर द हार्मफुल सब्सटेंसेस दैट गेट एडेड टू द एनवायरनमेंट. एनवायरनमेंट की स्पेलिंग में यहाँ पर लिख देते हैं आपके लिए वापस से, इन वायर वी आई आर ओ एन एम ई एन टी एनवायरनमेंट are called pollutants. Okay? So all 5 short answer type question and answers are finished. Now you have to write long answer questions. See, first question, what is an organ? Write about any 2 organs. तो यहाँ पर आंसर लिखेंगे, अ ग्रुप ऑफ टिश्यूज दैट परफॉर्म्स अ स्पेसिफिक फंक्शन इन द बॉडी. ग्रुप ऑफ टिश्यूज से बना होता है जो कि एक स्पेसिफिक फंक्शन करता है हमारी बॉडी में, इज कॉल्ड एन ऑर्गन. ठीक है, अब यहाँ द 2 टाइप्स ऑफ ऑर्गन्स आर, सबसे पहले होगा एक्सटर्नल ऑर्गन. एक्सटर्नल ऑर्गन, ऑर्गन्स दैट कैन बी सीन विद अवर आईज आर कॉल्ड एक्सटर्नल ऑर्गन्स. एग्जाम्पल में आ जाएंगे आईज एंड नोज. तो एक्सटर्नल ऑर्गन्स हो गया आपका लिखना. आफ्टर दैट राइट सेकेंड टाइप ऑफ ऑर्गन, दैट इज इंटरनल ऑर्गन. इंटरनल ऑर्गन्स, ऑर्गन्स विच कैन नॉट बी सीन विद अवर आईज आर कॉल्ड इंटरनल ऑर्गन्स. यहाँ पर है स्पेलिंग आई एन टी ई आर एन ए एल, इंटरनल ऑर्गन्स. एग्जाम्पल में आ जाएगा लंग्स एंड हार्ट. कम फिनिश. क्वेश्चन नंबर 2, Describe the process of digestion. Answer likhenge. Answer number 2, the process of breaking down of food into simpler substances with the help of digestive fluid. Digestive, D-I-G-E-S-T-I-V, digestive fluid that can be absorbed by our body is called digestion. बताया था डाइजेशन ब्रेकिंग डाउन ऑफ फूड इनटू सिंपलर सब्सटेंस, बस इतना आपको याद रखते हैं कि विद द हेल्प ऑफ डाइजेस्टिव फूड, ठीक है, या डाइजेस्टिव जूसेस. तो दिस प्रोसेस कॉल्ड डाइजेशन. नाउ क्वेश्चन नंबर 3, एक्सप्लेन इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन विद अ सूटेबल डायग्राम. इनहेलेशन, आंसर 3, राइट इनहेलेशन फर्स्ट. When the diaphragm contracts and moves downwards, the size of the chest cavity increases. जब diaphragm contract होता है और नीचे की तरफ जाता है तो chest cavity का size क्या हो जाता है, increase हो जाता है. Thus, ये S है. Thus, the air from outside rushes into the lungs through the nose. तो outside से जो भी air है वो फटाफट हमारी nose के through lungs में भर जाती है. This process is called inhalation, और इसे हम बोलते हैं inhalation. See, diagram भी बनाने हैं आपको, पर diagram आपको white page पे बनाने हैं. आपको मालूम है science की copy interleave होती है, एक side white page होता है और एक side single line या 4 lines होती है, जो भी आप use करते हैं. तो आपको क्या करना है, inhalation जहाँ पर आपने लिखा है उसके सामने ही white page पे
डायग्राम बनाना है, और डायग्राम कहाँ से आप लेंगे, पेज नंबर 26 में ये डायग्राम दिया हुआ है, इनहेलेशन, ठीक है, पक्के से बनाना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाउ क्वेश्चन टू आंसर, इसी का सेकेंड पार्ट है एक्सहेलेशन। व्हेन द डायफ्राम रिलैक्सेस एंड पुशेस अपवर्ड्स, जब डायफ्राम रिलैक्स हो जाता है और ऊपर की तरफ आता है वापस, डज द साइज ऑफ द चेस्ट कैविटी डिक्रीजेस, बिल्कुल इनहेलेशन का अपोजिट है, तो ये चेस्ट कैविटी का जो साइज है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। सो द एयर फ्रॉम द लंग्स, जो लंग्स में एयर रहती है कंटेनिंग कार्बन डाइऑक्साइड, गोज आउट थ्रू द नोज, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एक्सहेलेशन। जब डायफ्राम रिलैक्स होगा और ऊपर की तरफ पुश होगा तो क्या होगा, चेस्ट कैविटी का साइज डिक्रीज हो जाएगा, और जिससे के कारण लंग्स में जो कार्बन डाइऑक्साइड कंटेनिंग एयर है वो हमारे नोज के थ्रू बाहर चली जाएगी, और बाहर जाएगी मतलब एग्जिट हो जाएगी, इसलिए उस प्रोसेस को बोला जाता है एक्सहेलेशन। और डायग्राम मैंने आपको बताया, इनहेलेशन के सामने इनहेलेशन का डायग्राम और नीचे एक्सहेलेशन के सामने एक्सहेलेशन का डायग्राम, और ये आपको पेज नंबर 26 आपकी बुक में मिल जाएगा जो कि आपको बनाना है। नाउ क्वेश्चन नंबर 4, एक्सप्लेन डीप ब्रीथिंग। आंसर इज, डीप ब्रीथिंग इज अ सिंपल प्रोसेस व्हिच इंश्योर्स दैट मोर ऑक्सीजन इज टेकन इन ड्यूरिंग इनहेलेशन। ठीक है, डीप ब्रीथिंग क्या होता है, इनहेलेशन के थ्रू जब हम डीप ब्रीथ लेते हैं तो क्या होता है, बहुत ज्यादा ऑक्सीजन वाली जो गैस है वो हमारे अंदर आ जाती है, उसे इनहेलेशन बोलते हैं, सो डीप ब्रीथिंग। नाउ आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज एयर पोल्यूशन, व्हाट आर द इफेक्ट्स ऑफ एयर पोल्यूशन। आंसर इज, द एडिशन ऑफ हार्मफुल एंड अनडिजायरेबल सब्सटेंसेस टू एयर एज अ रिजल्ट ऑफ डिफरेंट ह्यूमन एक्टिविटीज इज कॉल्ड एयर पोल्यूशन। जो हार्मफुल और अनडिजायरेबल सब्सटेंसेस एयर के साथ मिक्स हो जाती हैं डिफरेंट ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से, उसे बोला जाता है एयर पॉल्यूशन। द हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ एयर पॉल्यूशन आर, अब हार्मफुल इफेक्ट्स क्या क्या है एयर पॉल्यूशन के, फर्स्ट है, इट कैन लीड टू रेस्पिरेटरी डिसीजेस सच एज अस्थमा, जिसके कारण क्या होता है, एयर पॉल्यूशन के कारण बहुत सारी रेस्पिरेटरी डिसीजेज हो जाती हैं, जिसमें से एक डिसीज का नाम है अस्थमा। नाउ सेकंड पॉइंट इज, इट कैन कॉजेस ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स, इसके कारण क्या होती है, बहुत सारी ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स भी शुरू हो जाती हैं। और थर्ड इसका हार्मफुल इफेक्ट है, इट कैन हार्म प्लांट्स क्रॉप्स एंड मॉन्यूमेंट्स, जो ये हार्मफुल एयर पॉल्यूशन होता है उसके कारण क्या हो जाता है, प्लांट्स को भी हार्म पहुंचता है, क्रॉप्स को भी हार्म पहुंचता है, और जितने मॉन्यूमेंट्स हैं जैसे ताजमहल, उन सबको भी हार्म पहुंचता है, क्योंकि इनमें बहुत सारे केमिकल्स मिले होते हैं, गैसेस होती हैं जो कि उन मॉन्यूमेंट को, प्लांट्स को और क्रॉप्स को नुकसान पहुंचाती है। सो ऑल फाइव लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैव बीन फिनिश्ड। नाउ होमवर्क, कॉपी द नोट्स एंड एक्सरसाइज इन योर नोटबुक। आप सबको क्या करना है, ये जो एक्सरसाइज थी सेक्शन 2 की, ओनली यू हैव टू राइट सेक्शन 2 इन योर नोट, ओके, तो ये आपको करना है। और डायग्राम्स मैंने बता चुके हैं पेज नंबर 26 से, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के डायग्राम भी बनाने, ओके, नाउ फिनिश्ड।